यहाँ बड़े बर्तन रखे जाते हैं, साइडों में प्लेट्स रखे जाते हैं। इस जगह पर छोटे प्लेट्स और बैक साइड में साइडों में बड़ी प्लेट्स और बीच में बड़े बर्तन। टॉप पर ये जो दिया हुआ है यहाँ पे छोटे बाउल्स, मग, कप्स जो भी हैं वो रखे जाते हैं और यहाँ पे स्पून्स वगैरह रख दें। ये रिमूव करना है, रिमूव भी करके रख सकते हैं। ये जो 2 ब्लेड स्प्रेयर है, इसे चेक करना होता है कि इसमें बर्तन फंसे तो नहीं है ऑन करने से पहले। इसी तरीके से ये यहाँ पे भी दिया हुआ रहता है, तो इसे भी चेक करना होता है कि सही से मूव हो रहा है कि नहीं।